बंधुगण ऋतुरे परिवर्तन एवं फ्लू आदि कारण काश हेबाकु लागे। एमितिरे अनेक दिन पर्यंत काश लागी रही थाए एवं कौनसी कफ सिरप किंबा औषध काम करि न थाए। बहुत अधिक काश हेबा फଳରେ ना आपण कौनसी काम ठीक से करि पारंती ना ही आपण ठीक से सोई पारंती। कफवाला काशरे शरीर रे कफ उत्पन्न होई थाए एवं सुखिला काशरे कफ उत्पन्न होई न थाए। साधारणतः ठंडा किंबा फ्लू भली समस्या परे काश अनेक दिन पर्यंत लागी रुहे। एमितिरे अनेक लोक चिंतित होई जायंती। तेबे जदि आपन को काश हेउछि एवं कौनसी प्रकार मेडिसिन काम करू नाही तेबे आजिर वीडियो आपन को पाई सेति पई वीडियो को शेष जाय निहाती देखंतु। आज मु आपन को एमिति एक जिनिस बनेबा सिखेबी जहा आपनकर काश भली समस्या को तुरंत भलो करिवो एवं आपन को काशरु बहुत आराम मिलिबो। किंतु ता पूर्व मु आपन माने कहरि कि जदि आपन माने जे हम चैनल को सब्सक्राइब कर नाते तेबे तळथिबा सब्सक्राइब बटन ऊपर क्लिक कर हम चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु एवं पाखते नोटिफिकेशन बेल ऊपर निहाती क्लिक करंतु। या द्वारा हम जो नूतन वीडियो अपलोड करबो ता नोटिफिकेशन आपन माने प्रथम पाई परिबे एवं हम चैनल माध्यम बहु किछि शिक्षणीय जिंस आपण माने सिखिबाकू पाइबे। बंधुगण काश पाई आजिर एही घरोई उपचारटी बनेबा बहुत सहज अटे। एथिपाई प्रथमे आपण एक सफा सुतरा करी गैस ऊपर बसांतु। एबे सेथिरे आपण एक ताटिया लूण पकांतु। घरे व्यवहृत साधारण लूणर आपण एथिरे प्रयोग करि परिबे। एबे बंधुगण लूण को आपण अल्प गरम करि नियंतु। तापरे आपण को एथिपाई द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे अदा। 150 ग्राम अदा आपण को एथिपाई आवश्यकता पड़िबो। 150 ग्राम अदा आपण गरम लूण रे पकई दियंतु एवं एहा को भलो भाबे भाजंतु। 7 रु 8 मिनिट पर्यंत आपण को एहा भाजिबा को हेबो। 7 रु 8 मिनिट अदा को गरम लूण रे भाजिबा द्वारा आपण को अदा किछि एही प्रकार रे देखा जिवो। एबे आपण गैस बंद कर दियंतु एवं अदा को आउ गुटे पात्र को काढी नियंतु। बंची जायथिबा लूण को आपण फिंगंतु नाही एहा को ठंडा हेबा पय दियंतु। लूण ठंडा होई साला परे आपण एहा को कोनोसी डब्बा रे भर्ती करी रखि दियंतु। एही लूण आपण को अनेक प्रकार बेकिंग काम रे आवश्यकता पड़ी थाए। देखंतु बंधुगण गरम लूण रे अदा को 7 रु 8 मिनिट भाजिबा परे अदा हमर बहुत सॉफ्ट होई जाईछि एवं एथिरु बहुत सुंदर सुगंध मध्ये आसुछि। एबे आपण एही अदा को नेई पानी रे पकेई भलो भाबे चकटी चकटी एहा को सफा कर दियंतु। एहा को परिष्कार करी धोई साला परे आपण एहार ऊपर चोपा को भलो भाबे काढी दियंतु। अदार ऊपर चोपा को भलो भाबे रे काढी साइला परे आपण एहा को एही परी छोट छोट पीस रे काटी दियंतु। काटी रखितिबा अदा को आपण ग्राइंडिंग जग को नियंतु एवं सेथिरे एक ताटिया तुलसी पत्र पकांतु। तापरे आपण सेथिरे एक ताटिया पुदीना पत्र पकांतु। अदा तुलसी पत्र एवं पुदीना पत्रर प्रयोग द्वारा काश पई एहा आहुरी अधिक इफेक्टिव बनी जाय। एबे आपण एथिरे अल्प पानी देई एहा को भलो भाबे रे ग्राइंडिंग कर दियंतु एवं एहार एक फाइन पेस्ट प्रस्तुत करंतु। एहा को ग्राइंडिंग कर साला परे आपण एहा को आउ गोटे पात्र को काढी नियंतु। एबे आपण आउ थरे करी गैस ऊपर बसांतु एवं सेथिरे 300 रु 350 ग्राम गुड़ पकांतु। बंधुगण आमे 150 ग्राम अदा नेथिले 150 ग्राम जदि अदा नेछंती तेबे 300 रु 350 ग्राम गुड़र आपण एथिरे प्रयोग करंतु। एबे आपण सही गुड़ रे पूर्वरु ग्राइंडिंग करी रखिथिबा अदा तुलसी एवं पुदीना पत्रर पेस्ट को पकई दियंतु। एबे आपण एहा को मीडियम फ्लेम रे बॉईल करंतु। देखिबे गुड़ धीरे धीरे मेल्ट हेबा को लागिबो। जेबे गुड़ भलो भाबे मेल्ट होई जिवो तेबे आपण 1 चामच जुआणी को हाथ रे दळी एथिरे पकई दियंतु। तापरे आपण एथिरे 1 चामच कोळा लूण बा बीट लूण पकई दियंतु। एबे आपण एथिरे 2 चामच हळदी गुंड पकांतु। हळदी मध्य आपण को इम्यूनिटी को स्ट्रांग करि थाए एवं आपण को ठंडा काश भली समस्या रे बहुत अधिक लाभ पहुंचाई थाए। सेति पय हळदीर प्रयोग एथिरे निहाती करंतु। एबे आपण एही समस्त सामग्री को भलो भाबरे मिक्स कर दियंतु। आपण को एहा बनेया पय 10 रु 12 मिनिट समय लागिबो। प्रथमे आपण एही समस्त सामग्री एथिरे पकेई एहा को 10 मिनिट पर्यंत भलो भाबरे बॉईल करंतु। 10 मिनिट परे जेबे एही मिश्रण गाढ़ा बनिबा को लागिबो तेबे आपण को एथिरे आ गोटे सामग्री रो प्रयोग करिबा को हेबो। सेति पय आपण 1 चामच देसी गाई घी नियंतु एवं एथिरे पकई दियंतु। घी को आपण एथिरे भलो भाबे मिक्स करंतु एवं एहा को आउ 2 मिनिट पर्यंत आपण भलो भाबे बॉईल करंतु। जेबे एहा संपूर्ण भाबे गाढ़ा हेबा को लागिबो तेबे आपण गैस बंद कर दियंतु। मने रखंतु एहा को बन्या पय आपण को 10 रु 12 मिनिट रे समय लागिबो। मीडियम फ्लेम रे आपण एहा को 10 रु 12 मिनिट पर्यंत भलो भाबे बॉईल करंतु। तापरे आपण गैस बंद कर दियंतु एवं एहा को आउ गोटे पात्र को काढी नियंतु। तापरे आपण एहा को ठंडा हेबा पय छाडी दियंतु। एबे आपण 50 ग्राम मिश्री नियंतु एवं ताहाको ग्राइंडिंग जग रे पकई ताहाको भलो भाबे ग्राइंडिंग कर दियंतु एवं ताहार एक गुंड प्रस्तुत करंतु। मिश्री गुंड को आपण
आ गोटे पात्र को काढ़ी नियंतु। जेबे आपणकर एही मिश्रण ठंडा होई जिवो तेबे आपणको एहार छोट छोट लड्डू बनेबा को हेबो। लड्डू बनेबा पय प्रथमे आपण अल्प घी आपणको हाथ रे लगांतु। एबे आपण एही मिश्रण रो अल्प नियंतु एवं आपणको हाथ सहाय्य रे एहार छोट छोट लड्डू बनांतु। देखंतु एही परी छोट छोट लड्डू आपणको बनेबा को हेबो। तापरे आपण एहाकू मिश्री गुंड रे बुडांतु एवं एथिरे भलो भाबरे मिश्री गुंड लगांतु। एबे आपण एहाकू आ गोटे पात्र नै रखि दियंतु। तेबे बंधुगण एही परी भाबे आपण एही समस्त मिश्रण रे छोट छोट लड्डू बनै दियंतु। तेबे बंधुगण कास भली समस्या को ठीक करिया पय एबे आपणकर जिंजर कैंडी बनी प्रस्तुत। एहाकू आपण एही परी भाबे बनांतु एवं कोनोसी एयर टाइट कंटेनर रे स्टोर करी रखि दियंतु। जेबे भी आपणको कास लागुची तेबे आपण एही लड्डू रो गोटे नियंतु एवं पाटी रे पकांतु। एहाकू धीरे धीरे चुचुमी खांतु जेमिति एथिरु बाहरिथुवा रस आपणको गळा रे लागिबो एवं आपणको कास भली समस्या मूलरु शेष होई जिवो। एहाकू आपण दिनर कोनोसी समय रे सेवन करि परिबे। जेते थर चाहेबे आपण एही कैंडी को सेवन करि परिबे। छोटठू बड़ समस्त एहार सेवन करि परिबे। तेबे बंधुगण आजिर एही रेमेडीटी 100% नेचुरल अटे एवं कफ एंड कोल्ड भली समस्या रो आपनकु तुरंत आराम मिली थाए। तेबे बंधुगण आशा करछि आजिर एही सुंदर भिडियोटी आपनकु निहाती भल लागिथिबो। जदि आजिर एही भिडियोटी आपनकु टिके भल लागता तेबे गोटे लाइक करंतु एवं एमिति प्रकार भिडियो देखिया पय हम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। तेबे बंधुगण आज पय एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।